आनंदपुर रोड माने माछकुंड रोड राइट साइड हूँ उदला तो यहीटा हूँ मेन सेंटर यू जावाक पड़ो उदलू आसला बेले लेफ्ट साइड समी वृक्ष हूँ बट से हूँ माछ कांदना वाटरफॉल तो ये जस्ट गोटाए किलोमीटर पर पड़ माछ कांदना माने वाटरफॉल ना कौ भाई दिखाई माछ कांदना को माछ कांदुन से हो चलो देखा केमितिया कौन अच्छी ता भितर बुलिबा देखिबा। किलोमीटर चली जा पड़ो लोक जाऊँ बोधे बहुत अच्छा नहीं ये जो झरनाटा ना यहाँ कौन भी दिखाई माछ कांदना झरणा ना बुझिली जे झरनार नाटा एमती कहीं दिखाई माछ कांदना माने जी बुझे माछ कांदुंट जे झरना मु तो से भाभी माछ हाँ हाँ नदीटा मान तो गाड़ी आज जीवन ये रही हाँ ठीक अच्छे धन्यवाद भुवनेश्वर हाँ आसी भाई केते गाड़ी थुआई पार्किंग एरिया प्रबल गाड़ी थुआई बाइक 20 टंका कार 50 टंका ऑटो 30 टंका बस 100 टंका बढ़िया अच्छे पार्किंग रे सेफ्टी रे जिनस रहा जाणी मयूरभंज रे गोटे जगह भल खोला अच्छी आ सब बंद हो ये गोटा जगह खोला मत जहाँ लगुच से भल जगह से कार डैम टा एटा केते बाटा जीवा पड़े चली चली जाओ पड़ो दीटा हाँ केते टाइम लगे जाले घंटे खंड लगे जीवा हाँ 1.5 किलोमीटर समथिंग जीवा पड़ो से आगे नदी गोटे अच्छी से मौसा सागर कथा है गली सी भारी खुशी माने भुवनेश्वर आइज तुम सी माने मत गोटे जिन भल लगा जे समस्ते देख रेस्पन्स तो दौरान आ गए कथा पर्यटन स्थली उन्नति हवा लगी समस्ते आग्रह आम पटे से गुड़ा ना तो एमती छोटिया रोड रे जा पड़ो जस्ट गोटे काठ पड़ी कि भाई मजा लगुच पूरा सुंदर खास खास लगला यही जगहटा देखिए जा पड़ो भाई रास्ताटा कौ पटे सेपटे ना एपटे हाँ भल देखा अरे सियाड़े ना एपटे सेपटे रास्ता ना एपटे हाँ फिस्ट करा को ये जब टिके पानी जाऊ आहरी बढ़िया लगे तो गाइस एमती ट्रेकिंग करा पड़ो जस्ट 1.5 किलोमीटर रास्ता भी प्लेन रास्ता माने किसी खराब रास्ता नहीं किसी भी एतटा प्रोब्लेम ना जब 3-4 जन आसे आराम से बुलिबे आज तो खास करके बहुत लोग अच्छा ये कि बहुत लोग अच्छा बालेश्वर सब जगह आज बंद अच्छी जमीक देवकुंड सीताकुंड लुलुंग सब बंद अच्छी तो ये जगह खोला अच्छी से ये बहुत लोग गाड़ी तो देखुले केते पार्किंग केते जगह पार्किंग थिला तो जहाँ भी हो आम तो बुलाबुली तो हो बुला तो चाहूँगी गोटे जगह भी हेले कभर कर तुम मान सब वीडियो गोटे गोटे भी हो जोटा मुझे चाहूली कि सेटा है जंगल भितर ट्रेकिंग करने चाहूली से बट
बढ़िया देखा बढ़िया लगुच जैकेटा को खोलिया पड़ो गरम है धीरे धीरे कैमेरा कैमरा फोटो उठी नहीं हाँ फोटो वीडियो सब केत बाट हम आहरी बाबा ढेर बाट बापा आरु गोटे बाट हम घर कहीं बापा भुवनेश्वर भुवनेश्वर आस अच्छे आरु गोटे कहते जी आसले जी अच्छे रास्ता सामान बोली जना पड़ूनी जदि उठू था पहाड़ उठुटे ना ये धीरे धीरे जना पड़ूनी तो जना पड़ूनी आज फास्ट सो गाइस फाइनली आसिकी माछा वाटरफॉल पाखे पहुँच गले देखते पचर हो माछा वाटरफॉल केते सारा लोक अच्छा बहुत टूरिस्ट बहुत ये आसती जेहेतु सब बंद गोटा खोला तो समस्ते ये कड़े गले कौन कर आसुना तो जो रास्ता चल चलिका रास्ता चल चलिका झाड़ बहुत टे फ्री लगे ठंडा ठंडा पवन भी मस्त वाटरफॉल डबल वाटरफॉल है तुम पढ़ाई ये जगह खस गोड़ एपटे पहले चढ़ एपटे पड़े बुड़ी थी बहुत खाल हम जगह देखा सरला एस पहुँची गलु गाड़ी पाखे सब रेडी मु पूरा पिंधेली मो राइडिंग जैकेट कौन पाई ना आमर भी कन्स्टाट भाई गाड़ी चलवार अच्छी भुवनेश्वर तो राइडिंग जैकेटा पिंधा पड़ो एनएच रे गाड़ी चलला माने मो राइडिंग जैकेट न
ठाकुरमुंडा रास्ता बंद पुणी रिटर्न रिटर्न करी पुणी आहुरी जावाक पड़ियो एपट रास्ता सब एपट सेपट हो जाए बहुत चल देखा ना एनएच रे जा कौन अल्प टे रास्ता जहाँ बुला पड़ा पड़ो एनएच रे पड़े ना एनएच रे पहुँची गले एवं डायरेक्ट भुवनेश्वर चल भाई मोबाइल पॉकेट रे अच्छी रास्ता तो डाइवर्सन एटू बहुत मिल बाट सारा खाली डाइवर्सन पर डाइवर्सन डाइवर्सन पर डाइवर्सन तो से देखी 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 जावाक पड़ो आईटा हूँ सब बड़ टेंशन आमर फुल लाइट टाक मारिकी जावाक पड़ो ना किसी ही देखा जीवनी आ फुल लाइट आमर मारे दिन आउ किए अच्छी लाइट पकेब आगे कि जो डाइवर्सन आसूची से गुड़ा को बंद करिया पड़ो एक्स्ट्रा लाइट टाक वाइड हो ना से लगे बहुत जाम हो रास्ता पूरा फुल जाम एगोटे भितर बसुना बैगटा जापरि भितर आराम से बसिक चल ना प्रबल जाम ये सब कड़े गोटे गोटे जिनस सब गाड़ी लोड हो लोडेड साले राख पूरा ओसार कमी जाए कथा कारटा को बाँ पटे बसची पहुँची गले टाइम केतेटा 9:32 बहुत जल्दी पड़े आसले भद्रक भुवनेश्वर मत लगिला 2 घंटा 10 मिनिट 130 किलोमीटर बाट हेवी स्पीड आसी पुणी रास्ता खराब रास्ता माने एनएचटा टोटाल जदि एमती थी मैं भावुची घंटे 40 मिनिट भितर लगे किंतु रास्ता खराब माने बाट सारा ठिया हम ये हम सी हम हो आसला बेलू टाइम ही जाऊँगी।